नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल इलेक्ट्रॉनिक वर्ल्ड पे। दोस्तों मेरे पास आ रखा है एक घर का सेट है ये, जो कि 1941 और 280 5200 में बना हुआ है। इसमें दोस्तों प्रॉब्लम क्या आई है कि ये ऑन हो रहा है, सब चीज़ हो रहा है, लेकिन इसमें आवाज़ नहीं आ रही है। यानी कि जब इसको ऑन करते हैं तो ये फ़ैन भी घूम रहा है और जिसमें जो MP3 कार्ड है ये भी चल रहा है, लेकिन ये ऑन नहीं हो रहा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैंने ऑन कर दिया, फ़ैन भी ऑन हो गया, लेकिन यहाँ पे कोई साउंड नहीं आ रही है। यहाँ पे छूने पे भी इसमें साउंड नहीं आ रही है। तो इसको आज ये देखेंगे क्या प्रॉब्लम है इसमें और क्यों आई है। तो दोस्तों इसको हम क्या करेंगे, पहले कैमरे को सेट करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। इसको चालू रख के ही हम चेक करेंगे। दोस्तों 24024 पे हमारा चलता है ये वाला बोर्ड। पहले हम चेक करेंगे इसमें वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही है। इसमें दोस्तों 50 वोल्ट और 47 UF के 2 कैपेसिटर लगे हैं, जिसमें कि ये हमारा 30 वोल्ट के आसपास दिखा रहा है। 30-32 वोल्ट आ रहे हैं, लेकिन प्लस में तो आ रहे हैं और माइनस में हमारा ये काम नहीं हो रहा, यानी कि माइनस के वोल्टेज इसमें नहीं बन रहे हैं। अभी मैं आप लोग को एक बार और चेक कराता हूँ। यहाँ पे अब चेक कराता हूँ। तो ये रख दिया मैंने एक प्रोब नेगेटिव पे, एक पॉजिटिव पे। ये 32 वोल्ट ही दिखा रहा है, क्योंकि 24-0-24 का ट्रांसफार्मर है। लेकिन इसमें क्या हो रहा है, अभी मैं हाथ हटा के दिखाता हूँ। ये दोस्तों माइनस वाले जो वोल्टेज है कैपेसिटर पे, ये इसके नहीं बन रहे और जो प्लस वाले हैं इसमें हमारे पूरे-पूरे आ रहे हैं। इसलिए दोस्तों ये ऑन नहीं हो रहा है। पहले इसको चेक करते हैं कि वोल्टेज क्यों नहीं बना रहा है और क्या कारण है। हो सकता है इसमें और भी कुछ दिक्कत आ रही हो। पहले तो इसको चेक करते हैं। इसको हमने सेट को बंद करा और इसको हम करेंगे पहले डिस्चार्ज, क्योंकि कैपेसिटर है ये चार्ज हो जाता है। इसको हम डिस्चार्ज करेंगे इस बल्ब की मदद से। ये डिस्चार्ज हो गया दोस्तों। आप लोग को भी ऐसे करना है, नहीं तो अगर शॉर्ट होगा तो बहुत से पटाखा बजता है। अब मल्टीमीटर को रखेंगे कंटिन्यूटी मोड पे, बजर वाले मोड पे, और इसको चेक करेंगे कि हमारा कैपेसिटर सही है कि खराब है। प्लस वाला पहले चेक कर रहा हूँ मैं। प्लस वाला दोस्तों हमारा एकदम सही आ रहा है। माइनस वाला देखते हैं। माइनस वाला भी दोस्तों ये सही दिखा रहा है, यानी कि जो इसमें आगे से प्रॉब्लम आ रही है, जो हमारे ब्रिज लगा होता है इसका ब्रिज रेक्टिफायर डायोड से, वहां से सप्लाई इसमें नहीं आ रही है। यहाँ से हमारी सप्लाई इसमें नहीं जा रही है। यहाँ पे ट्रैक आप लोग को दिख रहा है, ये थोड़ा-सा यहाँ पे जला हुआ है, उखड़ा हुआ है ट्रैक। इसको क्या करेंगे हम दोस्तों, इसको हम करेंगे जम्फर। अब इसको जम्फर करके एक बार चेक करेंगे, अगर ये काम करता है तो ठीक है, नहीं तो फिर इसमें हम दूसरा फॉल्ट ढूँढेंगे कि ये काम क्यों नहीं कर रहा है। जम्फर करने के लिए दोस्तों मैंने थोड़ा-सा मोटा वायर लिया है, क्योंकि एम्पियर हमें कम नहीं चाहिए। पतले वायर में क्या होता है, बाद में खराब हो जाएगा तो एम्पियर भी गिरते हैं और आवाज़ भी फटी-फटी आएगी। इसलिए आप लोग को थोड़ा-सा सही वायर यहाँ पे यूज़ करना है। अब इसको थोड़ा-सा हटाते हैं पहले। और सोल्डरिंग दोस्तों यहाँ पे अच्छे से करनी है, मैं हर बार आपको बताता हूँ, इस बार भी बता रहा हूँ। ये डायोड के जो माइनस वाला है, माइनस वाला पॉइंट इसमें कर रहा हूँ मैं। ये लग गया है। अब इसको एक बार ऑन करके देखेंगे, ये हमारा काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। दोस्तों इसको मैं लगाऊँगा सीरीज़ में पहले, मेन में नहीं लगा रहा हूँ, मैं लगाऊँगा इसको सीरीज़ में, ताकि अगर कुछ फॉल्ट होगा तो सीरीज़ में बल्ब हमारा ऑन हो जाएगा। ये दोस्तों ऑन हो गया है और इसमें आवाज़ भी आ रही है। मैं आप लोग को एक बार चेक करा दे रहा हूँ इसमें। AUX mode, Bluetooth mode। दोस्तों ये सेट तो हमारा रिपेयर हो चुका है, मैंने आप लोग को चेक भी करा दिया। और इसमें प्रॉब्लम आ रही थी कि इसके माइनस के वोल्टेज हमारे नहीं बन रहे थे, जो कि हमारे कैपेसिटर के पास जो प्रॉब्लम आ रही थी, ये हमारा जो इसका ट्रैक है PCB का, ये खराब हो रहा था। अब इसको दोस्तों इसमें पूरा फिट करेंगे और फिर आप लोग को चेक कराता हूँ इसको बंद करके कि किस तरीके से काम करता है। अब दोस्तों यहाँ पे ये पूरा फिट हो चुका है, पूरा पैक हो चुका है। अब इसकी वो साउंड टेस्टिंग सुना दूँगा, तो आप लोग हेडफ़ोन, ईयरफ़ोन जो भी आप यूज़ करना चाहें, आप लोग कर सकते हैं, जिसमें कि आप लोग को पता चल जाएगा इसकी क्वालिटी कैसी है। तो आप लोग ईयरफ़ोन ज़रूर लगाना। तो दोस्तों ये था हमारा सेट जिसको हमने रिपेयर करा है और कॉपीराइट आ जाएगा, इस वजह से मैंने पूरा सॉन्ग नहीं प्ले करा। नेक्स्ट मैं एक शॉर्ट वीडियो डालूँगा जिसमें कि पूरा सॉन्ग डालेंगे, चेक करके आप लोग ईयरफ़ोन लगा के ज़रूर सुनना। बाकी कैसी लगी आप लोग को वीडियो? वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। जल्दी मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।